मेरे दोस्त, एक बार एक पंछी एक डाल पे अपने मित्र के साथ बैठा था। उसने बड़ा इमोशनली पूछा अपने मित्र से कि मित्र, तुम कभी हमें छोड़ के तो नहीं जाओगे। तो उसके मित्र का जवाब आया कि हमारा भाईचारा हमेशा जिंदा रहेगा, क्योंकि इंसानों की तरह हमारे जिंदगी में राजनीति नहीं होती है।